भाई चाय पीने चलेगा क्या? हाँ चाय पीने चलेगा क्या? नहीं बोलना मुँह से। अरे भाई तो कुछ बोलेगा। अरे कुछ बोल क्यों नहीं रहा है? अरे भाई हॉटस्पॉट चालू तू कर। अरे पासपोर्ट तू बता, मेरे को मोबाइल अपडेट करना है। अरे कुछ बोलेगा? देख भाई मैंने चालू कर दिया हूँ, 0 से लेके 8 तक पासवर्ड है। अरे तू कुछ बोलेगा? अरे भाई बोल ना, फोन लगा हूँ। हम कुत्तों से बात नहीं करते।